इस बार क्या हुआ, खांसी ठीक ही नहीं हो रही, सांस भी बार बार हो रहा है। पहले तो मौसम बदलने पर खांसी होती थी, इन्हेलर लेते थे या 4 दिन दवाई लेते थे, ठीक हो जाता था। इस बार ऐसा क्या हो गया, 4 महीने हो गए, खांसी नहीं ठीक हो रही। इस बार ऑलमोस्ट सारे पेशेंट्स के साथ ऐसा हो रहा है, स्पेशली जो एलर्जिक पेशेंट्स हैं, बिकॉज आप देखो ना, इस बार वेदर तो सेटल हुआ ही नहीं। समर वाज नॉट लाइक समर, कभी बारिश हो रही है, कभी ह्यूमिडिटी हो रही है, तो वेदर वाज वेरी मच फ्लक्चुएटिंग दिस टाइम। सो डोंट थिंक कि आपके साथ ऐसा हो रहा है। ऑलमोस्ट टू ऑल द एलर्जिक पेशेंट्स ये सारी प्रॉब्लम्स इस बार हो रही हैं कि डिलेड प्रोलॉन्ग्ड हम कह सकते हैं कि सिम्टम्स चल रहे हैं। सो डोंट वरी अबाउट इट, राइट।